सो भाई लोग, आप लोगों की नवरात्रि कैसी रही मुझे नीचे कमेंट में जरूर बताना। मेरे से जितने भी बड़े भाई लोग हो आप लोगों को सबको हाथ जोड़ के प्रणाम, और मेरे से जितने भी छोटे भाई बहन हो आप सबको मेरा बहुत सारा प्यार। आज कुछ खास करते हैं, फेस्टिव सीजन अभी और है सामने, तो इसी मजे में चलिए आज एक ऐसा एपिसोड बनाते हैं जहाँ पे हम करेंगे एक बहुत बड़ा मिथ बस्ट। और यहाँ पर हम करेंगे बहुत लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है रेड गियर का शैडो ब्लेड, क्योंकि ये जो कीबोर्ड है अपने आप में एक वायरल कीबोर्ड है, अपना एक मुकाम बना चुका है। लेकिन आज हम देखेंगे एक अच्छा परफेक्ट एग्जांपल ऑफ बैड मार्केटिंग, जहां पर एक बहुत अच्छा रेड गियर शैडो ब्लेड की तुलना में ये कीबोर्ड जो है बहुत अच्छा है, लेकिन फिर भी लोग इसके बारे में नहीं जानते, फिर भी कंपनी जो है इसकी मार्केटिंग उतनी बेहतर नहीं कर पाती। हम बात कर रहे हैं जेब्रॉनिक्स नाइट्रो प्रो की। बहुत सारे लोग इस कीबोर्ड के बारे में जानते हैं, बहुत सारे लोग नहीं जानते। आज जान जाएंगे, क्योंकि अगर आपका बजट है 2000 के आसपास तो इन दोनों कीबोर्ड के अंदर जरूर आप कंफ्यूज हो गए। और आज मैं जो है इन दोनों कीबोर्ड के बीच में दूध का दूध पानी का पानी कर दूंगा। लेकिन दोस्तों, इस तरह के अनबायस्ड न्यूट्रल रिव्यूज के लिए बहुत जरूरी है कि आप नीचे जो विश्वास वाला बटन है, जो भरोसे वाला बटन है, जो सब्सक्राइब वाला बटन है, उसे दबाओ, नोटिफिकेशन को ऑल पे करो, क्योंकि यही वो ताकत है जो हमें न्यूट्रल और अनबायस्ड बनाए रखती है। और साथ ही कंपनी के बड़े बड़े ईमेल में आने वाले ल्यूक्रेटिव ऑफर्स को हम इसी के दम पर रिजेक्ट भी करते हैं। दैट्स बीइंग सेड, चलिए आज बात करते हैं रेड गियर शैडो ब्लेड वर्सेस जेब्रॉनिक्स नाइट्रो प्रो की बात चेक बॉक्स हिंदी के साथ। दोस्तों, इससे पहले कि हम इस रिव्यू में और अंदर डूब जाए, सबसे पहले मैं हमेशा की तरह ये वार्न कर दूं कि यहाँ पर इस एपिसोड में आपको किसी भी कीबोर्ड का इन डेप्थ रिव्यू देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि इन दोनों ही कीबोर्ड का जो है इन डेप्थ रिव्यू हमने ऑलरेडी बना रखा है। लिंक कहां आपको देखने को मिलेगा, या देखने को मिलेगा वीडियो के नीचे देखने को मिल जाएगा, एंड स्क्रीन में भी छोड़ दूंगा। आज होगी मोटी मोटी बातों पे चर्चा, आज होगी मुद्दे की बात। अगर आपका बजट है 2000 से 2500 के बीच में, तो इन दोनों कीबोर्ड के बीच में कौन सा वाला कीबोर्ड जो है आपके लिए सबसे ज्यादा फायदे का सौदा होने वाला है। तो चलो सबसे पहले बात कर लेते हैं किसकी, इन दोनों कीबोर्ड के बिल्ड क्वालिटी की बात कर लेते हैं। अगर इसी वक्त मैं ये दोनों कीबोर्ड आपके डेस्क पे रख दूं तो कौन सा वाला कीबोर्ड जो है आपको ज्यादा बिल्ड क्वालिटी में अच्छा लगेगा, कौन सा कीबोर्ड ज्यादा चलने वाला है, इसकी बात कर लेते हैं। देखो, सबसे पहले अगर बॉडी की बात करें तो यहाँ पर ऑब्वियसली रेड गियर शैडो ब्लेड जो है बहुत अच्छे कंस्ट्रक्शन के साथ आता है, मेटल का है। वहीं जो नाइट्रो प्रो है वो प्लास्टिक बिल्ड के ऊपर आता है, अच्छे कंस्ट्रक्शन के साथ है, रॉक सॉलिड बिल्ड क्वालिटी मिलता है। तो बिल्ड क्वालिटी में कहीं ना कहीं जो है आपको रेड गियर शैडो ब्लेड ज्यादा बेहतर देखने को मिलेगा। लेकिन वहीं पे अगर बात करें ओवरऑल एर्गोनॉमिक्स की, यहाँ पर नाइट्रो प्रो में जो है आपको डबल साइज के इंक्लिनेशन क्लिप देखने को मिलते हैं, वहीं आपके जो रेड गियर शैडो ब्लेड है वहां पे सिंगल इंक्लिनेशन क्लिप आपको देखने को मिल रहा है। अगर साइज की बात कर ले तो फुल साइज कीबोर्ड दोनों ही है, हालांकि थोड़ा सा अगर कॉम्पैक्ट साइज में जाना चाहते हैं तो 1800 का जो कॉम्पैक्ट कॉन्सेप्ट है जेब्रॉनिक्स ने सबसे पहले यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया है। और इंडिया के अंदर अगर आप 1800 कॉम्पैक्ट कीबोर्ड की तलाश में हैं तो आपके पास कोई और चॉइस नहीं है। जेब्रॉनिक्स नाइट्रो प्रो इज द ओनली कीबोर्ड व्हिच कम्स इन दिस फॉर्म फैक्टर। वहीं अगर बात करें रेड गियर शैडो ब्लेड की, ये कीबोर्ड भी जो है फुल साइज कीबोर्ड है, और यहाँ पर जो है आपको थोड़ा सा स्पेस ज्यादा लगता है, आपका डेस्क जो है थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए। वहीं अगर केबल की बात कर ले तो शैडो ब्लेड में अनफॉर्चुनेटली आपको कोई डिटैचेबल केबल देखने को नहीं मिलता, नाइलॉन ब्रेडेड केबल देखने को मिलता है। वहीं जेब्रॉनिक्स नाइट्रो प्रो में आपको बढ़िया वायर मैनेजमेंट के साथ बैक साइड में आपको डिटैचेबल टाइप सी केबल देखने को मिल जाता है, विच इज अगेन अ गुड थिंग फ्रॉम नाइट्रो प्रो। कीबोर्ड के सबसे बड़ी जान यानी कि इसके स्विच सिस्टम और की कैप्स के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके स्विच सिस्टम के बारे में। यहाँ पर दोनों कीबोर्ड दो अलग अलग कंपनी के दो अलग अलग कलर के स्विच के साथ इक्विप्ड है। रेड गियर शैडो ब्लेड, जैसे कि मेरे सारे भाई लोग जानते हैं, कंटेंट का स्विच यूज करते हैं, और यहाँ पर जो कंटेंट का स्विच यूज हुआ है वो है ब्लू वाला मैकेनिकल स्विच। अब ये जो स्विच है ये गेमिंग के लिए उतना अच्छा नहीं है, ट्रिपल ए गेम के लिए अच्छा है, कोडिंग वगैरह के लिए अच्छा है। अगर बात करें वहीं इसकी ड्यूरेबिलिटी की, बहुत लंबा चल जाता है, 50 बिलियन की स्ट्रोक्स भी मैं कम कहूंगा, क्योंकि यहाँ पर ये जो कीबोर्ड है मैं खुद अपने स्टूडियो में, मेरा जो एडिटर है वो लगातार इस पे काम करता है, और ये जो कीबोर्ड है अभी 2 साल हो चुके हैं, टच से मस नहीं हुआ है। वहीं अगर बात करें जेब्रॉनिक्स नाइट्रो प्रो की दोस्तों, तो यहाँ पे कहानी ही बदल जाती है, क्योंकि यहाँ पे सबसे पहले आपको देखने को मिलता है 2000 के रेंज के अंदर फुल साइज कीबोर्ड में आपको स्वैपिंग का फीचर, यानी कि यहाँ पे आपको ओटेमो रेड स्विच देखने को मिल रहा है जो कि स्वैप हो जाता है, और ओटेमो या एको के कोई भी दूसरे कलर का स्विच आपको यहाँ पे 3 पिन वाले आराम से इंसर्ट कर लोगे, और यहाँ पर मॉडिंग बहुत सही हो जाएगी। मॉडिंग की बात चली है तो एक चीज आपको और बता दूं, अब आप देखो जेब्रॉनिक्स नाइट्रो प्रो की कितनी बेकार मार्केटिंग स्ट्रेटेजी है। ये जो कीबोर्ड है इतना बढ़िया है, आप ये विश्वास नहीं करोगे, इसके अंदर आपको साउंड डैम्पिंग प्री बिल्ट देखने को मिलता है, फैक्ट्री से ही बन के आता है, और कंपनी इसके बारे में बता ही नहीं रही है, और इसका साउंड इसीलिए बहुत ही बढ़िया लगता है। और अगर बात करें इसके मॉडिंग की, फ्यूचर में इसे आप मॉड कर सकते हो, मॉडिंग फ्रेंडली जो है ये कीबोर्ड है। वहीं अगर रेड गियर शैडो ब्लेड की बात कर ले तो यहाँ पर आपको जो है स्वैपिंग का कोई फीचर देखने को नहीं मिलता। वही बात रह जाती है इसके की कैप्स की, तो दोनों की कीबोर्ड में जो है आइडेंटिकल की कैप्स देखने को मिल जाता है, पास थ्रू लाइटिंग वगैरह तगड़ी देखने को मिल जाती है। रात को गेमिंग शेमिंग में मेरे जितने भी नाइट आउट भाई लोग हो, आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होने वाली, इवन लाइटिंग देखने को मिलेगी। और लाइटिंग की बात चली है तो यहाँ पर ये भी बता दूं कि दोनों ही कीबोर्ड में जो है आपको बढ़िया लाइटिंग देखने को मिलेगी, ऑल्दो आपको जो ज्यादा वाइब्रेंट, ज्यादा विविड, ज्यादा सैचुरेटेड लाइट देखने को मिलेगी वो आपको नाइट्रो प्रो में
देखने को मिलेगी। और अगर लाइटिंग मोड की बात कर ले तो यहाँ पर जो है आपको नाइट्रो प्रो में 19 और रेडगियर शैडो ब्लेड में आपको 22 लाइटिंग मोड देखने को मिलता है। गेमिंग मोड भी देखने को मिल जाता है, जहां पर दोनों ही कीबोर्ड में आपको 6 गेमिंग मोड आपको देखने को मिल रहा है। और अगर बात रही इन दोनों कीबोर्ड के साउंड की, तो साउंड तो जरूर सुनाऊंगा, आप भी जानते हो। एक छोटा सा साउंड टेस्ट आपके लिए। अब दोस्तों किसकी बारी है? अब बारी है इन दोनों कीबोर्ड के एक्चुअल फीचर्स के बारे में जानने की। देखो दोनों ही कीबोर्ड जो है गेमिंग फीचर से इक्विप्ड है, अच्छे वाले फीचर से है, कहीं कोई कॉम्प्रोमाइजेशन आपको यहाँ पे करना नहीं पड़ता है। फॉर एग्जांपल एन की रोल ओवर, एंटी घोस्टिंग, विंडोज लॉक बटन या फिर आपका मल्टीमीडिया हॉटकीज का सपोर्ट ही क्यों ना हो, हर चीज यहाँ पे दोनों ही कीबोर्ड में देखने को मिल जाता है। एक अच्छी चीज आपको रेडगियर शैडो ब्लेड में देखने को मिलती है, वो है डायल नॉब। साफ साफ दिखता है, बड़ा खूबसूरत भी दिखता है, और ऊपर जो लाइट ग्लो करता है उससे इस पे 4 चांद लग जाती है। एडिटर मेरे जितने भी भाई लोग हो उनको ये जो नॉब है काफी काम आने वाला है, क्योंकि एडिटिंग करते वक्त बार बार वॉल्यूम को टॉगल करना पड़ता है। मल्टीमीडिया कंजम्पशन करना है तो भी मैं कहूंगा रेडगियर शैडो ब्लेड अच्छा है। लेकिन अगर आप गेमर हो, अगर आपको कीबोर्ड मॉड करना है, बजट फ्रेंडली एक बेहतरीन कीबोर्ड ढूंढ रहे हो, तो आपको नाइट्रो प्रो से आगे देखने की जरूरत नहीं है। अच्छा, हमने इन फीचर्स की तो बात कर लिया, लेकिन व्हाट अबाउट इनके सॉफ्टवेयर की? देखो सॉफ्टवेयर जो है मामला यहाँ पे पेचीदा है। नाइट्रो प्रो में आपको बढ़िया सॉफ्टवेयर कंपैरेटिवली देखने को मिलता है। क्यों देखने को मिलता है? क्योंकि आप यहाँ पे मैक्रोस वगैरह या फिर इसके लाइटिंग के साथ आप जो है बढ़िया खेल सकते हो, बढ़िया काम करता है, एंटीवायरस इसे रोकता नहीं है। वही अगर रेडगियर शैडो ब्लेड की बात कर ले, इसका सॉफ्टवेयर आपको ढूंढने से भी नहीं मिलेगा। चाहे आप इनके ऑफिशियल वेबसाइट में चेक कर लो या फिर कहीं भी और चेक कर लो, आपको नहीं मिलेगा। हमने बड़ी मुश्किल से इसका सॉफ्टवेयर का लिंक निकाला है, वीडियो के नीचे आपको देखने को मिल जाएगा, लेकिन वहां से भी जब आप डाउनलोड करोगे तो सॉफ्टवेयर अच्छे से काम नहीं करता है। मैक्रोस वगैरह लगाने में बहुत दिक्कत आती है, लेकिन लाइटिंग मोड जो है यहाँ पे आप कस्टमाइज कर सकते हो। मुझे लगता है कि ओवरऑल अगर सॉफ्टवेयर की बात चली है तो दोनों सॉफ्टवेयर अगर कंपेयर किया जाए तो नो डाउट जेब्रॉनिक्स नाइट्रो प्रो का जो सॉफ्टवेयर है वो अगेन बहुत अच्छा है। तो ओवरऑल मेरा पॉइंट ऑफ व्यू क्या है इन दोनों कीबोर्ड के ऊपर? मैं रखता हूं डायरी दूर, आपसे करता हूं सीधे मुखातिब। कर्ज अदा करने की बारी है, जो कर्ज आपने नीचे सब्सक्राइब करके हम पर डाला है। तो चलिए मैं बेबाक होकर दोनों ही कीबोर्ड के बारे में बताता हूं। देखो यहाँ पर जो नाइट्रो प्रो है वो आपको 2199 में देखने को मिलता है, और रेडगियर शैडो ब्लेड में 100 रुपए ज्यादा 2299 का देखने को मिलता है। अब यहाँ पर अगर आप बिल्ड क्वालिटी के ऊपर जाना चाहते हो, एडिटिंग वगैरह करना है, तब तो आपके लिए रेडगियर शैडो ब्लेड अच्छा है। लेकिन अगर आप गेमिंग के लिए कोई कीबोर्ड देना चाहते हो, या फिर आप मॉडिंग वगैरह करना चाहते हो, कॉम्पैक्ट कीबोर्ड चाहते हो, आपको ट्रैवल वगैरह करना है, हर एक वो सिचुएशन जो कि एक बेहतर कीबोर्ड के लिए जरूरी होता है, अगर उन कैटेगरी में आप पढ़ते हो तो आपके लिए जेब्रॉनिक्स नाइट्रो प्रो से बेहतर कोई कीबोर्ड हो नहीं सकता। 100 रुपए सस्ते में आपको क्या क्या मिल रहा है? फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे बड़ा फीचर स्वैपिंग वाला फीचर। और मॉडिंग के बारे में और ज्यादा जानना है तो हमने ऑलरेडी कई सारे कीबोर्ड का मॉडिंग कर रखा है, आप यहाँ पे लिंक पे चेक कर सकते हो, वीडियो के नीचे भी मैं डाल दूंगा। और अगर आप इस नाइट्रो प्रो को हमसे मॉड करवाना चाहते हो तो अपने नायाब वाले नए वाले आइडियाज जो है कमेंट डाउन करो, हम उन्हीं आइडियाज को लेकर इसको मॉड करके दिखाएंगे। और 100 रुपए सस्ते में आपको क्या मिलता है? बेहतर सॉफ्टवेयर मिलता है। 100 रुपए सस्ते में 1800 कॉम्पैक्ट फॉर्म फैक्टर देखने को मिलता है। और क्या मिलता है आपको? बेटर आपको यहाँ पे डिटैचेबल केबल, डबल साइज के इंक्लिनेशन, बेटर एर्गोनॉमिक के लिए क्लिप। और क्या चाहिए आपको? 100 रुपए सस्ते में आपको हर चीज जो है बिल्ड क्वालिटी के अलावा यहाँ पे बेहतर देखने को मिलता है। और अगर बिल्ड क्वालिटी के बारे में भी कहूँ तो यहाँ पर जो रेडगियर शैडो ब्लेड है वो अगर 20 है तो नाइट्रो प्रो जस्ट 19 है, ज्यादा डिफरेंस नहीं है। दोनों ही बहुत लंबे चलने वाले हैं, सिर्फ उसमें मेटल लगाया गया है, यहाँ पे प्लास्टिक यूज हुआ है, लेकिन यहाँ पे आपको अंदर 100 रुपए कम में फैक्ट्री से साउंड डैम्प्ड जो कीबोर्ड है, जो कि इस तरह के कीबोर्ड जो है आपके 5-6 हजार रुपए से स्टार्टिंग होते हैं, वो वाला कीबोर्ड आपको 2000 में मिल रहा है। और ये जो कंपनी है जेब्रॉनिक्स इस चीज का प्रचार ही नहीं कर रही, मार्केटिंग ही नहीं कर रही, कहीं आप नहीं देखोगे, ना इनके ऑफिशियल वेबसाइट में, ना ही अमेजोन में। और दिस इज अ ब्लंडर। अगर हमने इस कीबोर्ड को ना खोला होता तो अभी तक किसी को पता ही नहीं चलता। तो इसी के साथ आशा है कि अगर आपका बजट 2000 के आसपास है तो आपको कौन सा कीबोर्ड लेना है अभी आपको समझ में आ गया होगा। लो के कहा से हर तरह का लिंक, चाहे वो ऑफिशियल वेबसाइट का हो, चाहे वो अमेजोन का हो, हर तरह का लिंक आपको वीडियो के नीचे देखने को मिल जाएगा। और एक बार परचेस कर लिया तो क्या करना है, मुझे मेरे इंस्टाग्राम हैंडल @techboxindia पर शेयर करो यार। जो भी नया प्रोडक्ट हमारे एडवाइस से आप खरीदते हो उसे शेयर करो, क्योंकि वहां पर मैं, मेरी पूरी टीम और साथ ही वहां की ग्रोइंग ऑनेस्ट कम्युनिटी देखने के लिए इंतजार में बैठी है कि आपका फाइनल डिसीजन इन दोनों कीबोर्ड्स में से कौन सा रहा।